गाइस, कैसे हैं आप सब। तो गाइस हम जा रहे हैं आज कैटल शो राजवानी हाउस दोराजी में। और आज मेरे बेटे ने कहा है कि जाके देखते हैं कि क्या है, देखते हैं, आपको बताते हैं। अभी चलेंगे और आपको इंशाल्लाह आपको अच्छी लगेगी वीडियो। और काफ़ी दिनों बाद मैं आज वीडियो बनाऊंगी क्योंकि मेरी हिम्मत नहीं थी। मेरी वालदा का इंतकाल हो चुका है, तो इसलिए मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं था। ठीक है, बस ये मैं अपने बेटे की खातिर जा रही हूँ और इंशाल्लाह आपको अच्छी लगेगी। मिलते हैं वीडियो में आगे। चले हम लोग आप पहुंच गए यहाँ पे और अभी हम आपको दिखाएंगे कि कितने खूबसूरत है माशाल्लाह।
आपको कैसा लगता है हमें ज़रूर बताइएगा। ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़।